उधर यूपी के प्रयागराज में गंगा और यमुना का रौद्र रूप दिखा। निचले इलाके में बने कई मकानों में बाढ़ का पानी घुस गया। वहीं लोग मकान छोड़कर जाने पर मजबूर हुए। जो रह गए उन्होंने बाढ़ के चलते छतों पर अपना बसेरा बना रखा है, लेकिन यहाँ प्रशासन की ओर से कोई भी मदद नहीं पहुंच रही। लोगों का आरोप है कि अभी तक किसी भी तरह की सरकारी मदद इन तक नहीं पहुंची है। लगातार दोनों नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी रिकॉर्ड की जा रही है। पानी बढ़ने से ऊंचे स्थानों पर रहने वाले घबराए हुए हैं, कहीं ये बाढ़ उनके घरों को तबाह ना कर दे। लोग इस बात से भी परेशान हैं कि घरों में बाढ़ का पानी घुस गया, इसके बाद भी ना तो बिजली काटी गई है, ना ही प्रशासन किसी तरफ से किसी तरह की मदद दे रहा है। क्या बढ़ने का? अरे भाई कल और भारत ही नहीं, स्पेन में भी भारी बारिश और तूफान के बाद आई बाढ़ ने तबाही मचाई है। दक्षिणी स्पेन के शहरों में लोग बाढ़ से घिरे हुए हैं। वहीं जिन इलाकों से बाढ़ का पानी निकल गया है, वहां लोग कीचड़ और मलबे से जूझ रहे हैं। दक्षिण स्पेन में कुदरत ने रौद्र रूप ले रखा है। समंदर उफान पर है, किनारों से टकराती लहरें डरा रही हैं। समंदर में बड़े बड़े जहाज कागज की नाव की तरह डोल रहे हैं। वहीं समंदर की खौफनाक तस्वीर के बीच सेल्फी लेने वाले भी मौजूद हैं। स्पेन के तोरे बिएजा और सैन जेवियर में शनिवार को हुई भारी बारिश ने लोगों का जीवन अस्त व्यस्त कर दिया। घरों में घुसा पानी निकल गया, लेकिन सड़कों से घरों तक कीचड़ ही कीचड़ नजर आ रहा है। लोग अब इसकी सफाई में जुटे हैं। सैन जेवियर में आई बाढ़ ने उस वक्त एक परिवार को अपनी चपेट में ले लिया जब उनके घर में कमर तक पानी भर गया। मजबूरी में उन्हें पूरी रात छत पर बितानी पड़ी। कार्लोस अपनी पत्नी और 2 बेटियों के साथ फंस गए थे, जिन्हें इमरजेंसी सर्विस ने बचाया। 2 दिन तक लगातार हुई मूसलाधार बारिश ने स्पेन में भारी मुश्किलें पैदा कर दी हैं। उधर स्पेन के ही मॉलिन्स में एक बच्चे को बचाए जाने की नाटकीय तस्वीरें सामने आई हैं। मिलिट्री इमरजेंसी यूनिट के लोग कमर तक पानी के बीच इस बच्चे को बचाने के लिए उसके घर तक पहुंचे। इस दौरान बचाव कर्मियों ने उसी बिल्डिंग से एक लड़के को भी बचाया। बचाव कर्मी बाढ़ के बीच से 2 बच्चियों को अपनी पीठ पर उठाकर सुरक्षित इलाके की ओर ले जाते दिखे। आज तक ब्यूरो। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।